एलर्जिक राइनाइटिस कोई बीमारी नहीं है, लेकिन ये पेशेंट को, बच्चों को या बुजुर्गों को, जिसको भी होती है, उसका बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल कर देती है। पेशेंट को हमेशा नाक में खारिश होती रहती है और नाक उसकी हमेशा चलती रहती है। वो हमेशा सूं सूं करता रहता है। तो मैं डॉक्टर हेमलता आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल में। और आज मैं आपको एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में बताऊंगी, उसके साइन एंड सिम्टम, उसके कॉजेज़ क्या हैं, क्यों एलर्जिक राइनाइटिस होता है और होम्योपैथी से कैसे हम उसको बिल्कुल ठीक कर सकते हैं और मैनेज कर सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। सबसे पहले बात करेंगे फ्रेंड्स, आखिर एलर्जिक राइनाइटिस क्या होता है। एलर्जिक राइनाइटिस नाक में होने वाली एलर्जी होती है। जैसे कि आप सबको पता है कि हमारे आसपास बहुत सारी चीज़ें होती हैं, एलर्जेंस जिनको हम बोलते हैं। नॉर्मली हवा में पोलन्स होते हैं, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, या हमारे आसपास पेड़ पौधों से हमें धूल मिट्टी जो होती है, ये सभी एनवायरनमेंट में नॉर्मली प्रेजेंट होते हैं। लेकिन कुछ लोग इनके लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं, उनको इस चीज़ से एलर्जी हो जाती है, जिसकी वजह से जो हमारे नाक में एक जो हमारी म्यूकस लाइनिंग होती है उसमें सोजिश आ जाती है, उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाती है, जिसकी वजह से सभी सिक्रीशंस जो हैं वो इंक्रीज हो जाते हैं। इसको हम एलर्जिक राइनाइटिस कहते हैं, जिसमें कि जैसे ही पर्सन जिस चीज़ से उसको एलर्जी हो वो उस चीज़ के कांटेक्ट में आता है तो उसको कंटिन्यू बहुत सारी छींकें आनी शुरू हो जाती हैं, नाक से लगातार पानी बहना शुरू हो जाता है, या आंखों में बहुत ज़्यादा खारिश होनी शुरू हो जाती है। तो ये सब जो लक्षण हैं वो एलर्जिक राइनाइटिस में आम पाए जाते हैं। भी हम किसी भी एलर्जन के कांटेक्ट में आते हैं तो हमारी जो बॉडी है, जो हमारे डिफेंस मैकेनिज्म है, वो एक तरह का केमिकल रिलीज करता है जिसको हिस्टामीन कहा जाता है। जो हिस्टामीन होता है वो ही इस चीज़ के लिए जिम्मेदार होता है कि हमारे जो नाक है उसमें एकदम से बहुत ज़्यादा खारिश होनी शुरू हो जाती है और कंटिन्यू हमें जो है वो छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। तो मेनली यही एक रीज़न होता है जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा छींकें या हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा खारिश होनी शुरू हो जाती है। जो एलर्जी है फ्रेंड वो किसी को भी हो सकती है, कोई भी ससेप्टेबल हो सकता है इन एलर्जी के लिए, किसी भी वजह से उनको एलर्जी हो सकती है। कुछ लोगों को सीजनल एलर्जी होती है, जैसे कि मार्च अप्रैल के टाइम पे या सितंबर अक्टूबर के टाइम पे, या जब मौसम सर्दी से गर्मी का हो रहा होता है या गर्मी से सर्दी का हो रहा होता है। कुछ लोग जो है वो एलर्जिक हो सकते हैं पोलन से, स्पेशली जब आम में बूर आता है या फूलों का सीजन जब होता है, जब बहुत सारे फूल खिलते हैं उसमें जो पोलन्स होता है, कुछ लोगों को उससे एलर्जी हो सकती है। कुछ लोगों को हाउस डस्ट से एलर्जी हो सकती है, कारपेट्स की वजह से हो सकती है। कुछ लोगों के अगर घरों में सीलन हो या ह्यूमिडिटी रहती है, उनके घर में ह्यूमिड रहता हो, तो उनको भी एलर्जी जो है वो हो सकती है। या कुछ लोगों को कोई पेट से, कैट या डॉग अगर उनके घर में हो, उनके फर से हो सकती है। या कईयों को पेट जो हमने पक्षी पाले होते हैं, जैसे लव बर्ड्स हो गए या पैरट हो गया या कोई और ऐसा पक्षी जो हमने घर में पाले होते हैं, उनकी वजह से भी हमें एलर्जी हो सकती है। तो बात करेंगे आखिर कौन से साइन एंड सिम्टम हैं और एलर्जिक राइनाइटिस में आखिर क्या सिम्टम पाए जाते हैं। तो सबसे पहले जैसे ही हम एलर्जन के कांटेक्ट में आते हैं तो सबसे पहले हमेशा बहुत ज़्यादा स्नीजिंग का होना, बहुत ज़्यादा छींकें आनी शुरू हो जाती है, 15 से 20 छींकें इकट्ठी आ जाती हैं, आंखों में बहुत ज़्यादा खारिश होनी शुरू हो जाती है, आंखों में पानी बहना शुरू हो जाता है, और इसके साथ ही पूरी स्किन में कई लोगों को बहुत ज़्यादा इचिंग होनी शुरू हो जाती है, कुछ लोगों को हल्का हेडेक होना शुरू हो जाता है। तो ये जो सब सिम्टम हैं जो एलर्जिक राइनाइटिस में कॉमनली पाए जाते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि कई लोगों को खुद पता ही नहीं चलता है कि वो किसी न किसी तरह की एलर्जी से परेशान है। उन्हें लगता है कि अगर उन्हें स्नीजिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा छींकें आ रही है, तो ये कॉमन है। इवन फैमिली मेम्बर्स भी इस बारे में ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। जैसे कि कोई और प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे वो शुगर हो गया या ब्लड प्रेशर हो गया, उसके लिए हम बहुत ज़्यादा कंसर्न दिखाते हैं। लेकिन एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में मोस्ट ऑफ द लोगों को खुद भी पता नहीं होता है कि वो एलर्जिक राइनाइटिस से परेशान हैं। देखा जाता है कि जैसे ही कई लोगों को तो पूरा साल ही बहुत ज़्यादा खांसी या बहुत ज़्यादा ज़ुकाम या बहुत ज़्यादा स्नीजिंग की प्रॉब्लम रहती है। कुछ लोगों को जैसे ही सीज़न चेंज होता है तो ये प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन उन्हें खुद भी पता नहीं चलता है कि वो इस चीज़ से परेशान हैं। जैसे कि कुछ ट्रिगरिंग फैक्टर होते हैं, जैसे कोई परफ्यूम, कई लोग सिंपल बोल देते हैं कि हम जी किसी ने परफ्यूम लगाया ना तो हमें बर्दाश्त नहीं होता, हमें एकदम से बहुत ज़्यादा स्नीजिंग आनी शुरू हो जाती है। या हम तड़का लगाने जाते हैं ना जब भी, तो ही हमें बहुत ज़्यादा नाक बहनी शुरू हो जाती है। या हम बहुत ज़्यादा मिर्ची खाते हैं ना डॉक्टर साहब, तो बहुत ही ज़्यादा छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। तो उन्हें खुद भी पता नहीं होता है कि ये एक प्रॉब्लम है और इसका सॉल्यूशन होम्योपैथी में बहुत ही अच्छी तरह से मिल सकता है।
आपको ये पहचानना होगा कि आपको किस चीज़ से एलर्जी है। जैसे कि कई लोगों को इवन अगरबत्ती के धुएँ से या लकड़ी का धुआँ है जो होता है उससे भी उनको एलर्जी हो जाती है, या कइयों को बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पीने से, कइयों को बहुत ज़्यादा गर्म पानी पीने से एकदम से स्नीजिंग शुरू हो जाती है। तो इसको आपको बहुत ही अच्छे से ऑब्जर्व करना है फ्रेंड्स, और फिर आपको अपने डॉक्टर के पास ज़रूर जाना है, स्पेशली होम्योपैथिक डॉक्टर के पास, क्योंकि होम्योपैथी में ही एलर्जिक राइनाइटिस का या किसी भी तरह के एलर्जीज का बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है। पहले फ्रेंड्स मैं आपको सिंपल छोटे छोटे टिप्स दूंगी कि कैसे आप एलर्जिक राइनाइटिस को आप इसको ठीक कर सकते हैं। सबसे फर्स्ट थिंग इज कि आपको पहचानना होगा कि आपको किस चीज से एलर्जी है। जिस चीज से भी आपको एलर्जी हो उस चीज के कांटेक्ट में आपको ज्यादा नहीं आना है। दूसरी बात, जब भी मौसम ठंडा होता है तो उसमें आप बाहर एक्सरसाइज करने से बचें, और अगर आपके आसपास बहुत ज्यादा पोल्यूशन है तो आप अपने घर के खिड़कियां और दरवाजे जो हैं वो अच्छे से बंद रखें। और दूसरी बात, अगर आपने घर में कारपेट बिछाए हों तो आप प्लीज़ उनको उठाइए या उनको हमेशा क्लीन रखिए, उनको अच्छे से धूप लगवाइए और उनको वैक्यूम क्लीन करना बिल्कुल मत भूलिए। अगर आपको डस्ट से एलर्जी है तो आप अपने घर में जब भी सफाई का काम चल रहा हो तो उस टाइम अपने फेस को, अपने नाक, कान और मुंह को ज़रूर कवर करके रखें। तो ये थे कुछ टिप्स कि आप कैसे, और आपको और एक बात और कि आपको विटामिन सी जो है वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लेना चाहिए, क्योंकि विटामिन सी जो है वो आपकी बॉडी की इम्यूनिटी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देता है, जिससे कि आप देखेंगे कि आपको सर्दी, जुकाम और ये एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम से बहुत ही जल्दी छुटकारा मिलता है। फ्रेंड्स, आपको इन सभी बातों का ध्यान रखना है। वाटर इंटेक ज्यादा करना है, सीजनल फ्रूट्स का सेवन बहुत ज्यादा करना है, स्पेशली विटामिन सी का, और वेजिटेबल्स का आपको बहुत ज्यादा मात्रा में सेवन करना चाहिए। जंक फूड अवॉइड करना चाहिए, बहुत ज्यादा शुगर इंटेक आपको नहीं करना है। तो आप देखेंगे कि आप एलर्जिक राइनाइटिस को बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगी आपको कि हमारे होम्योपैथी में कौन सी बेस्ट मेडिसिन हैं जिससे आप एलर्जिक राइनाइटिस से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। पहले मैं आपको बताऊंगी होम्योपैथी में 3 बायो कॉम्बिनेशन के बारे में, और 5 ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में आपको बताऊंगी जिससे आप बहुत ही अच्छे से अपना राइनाइटिस जो है, एलर्जिक राइनाइटिस को बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे फेरम फॉस। फेरम फॉस फ्रेंड्स आपको 12x पोटेंसी में लेनी है। फेरम फॉक्स बहुत ही अच्छी मेडिसिन है अगर आपको पता है कि आपको एलर्जी जो है वो इनिशियल स्टेज में है, एकदम से आप एक्सपोजर हुआ, आपको आप कहीं सर्दी में गए या आप गर्म से सर्दी में आए, ठंडे में आए, या ठंडे से गर्मी में आए, या आपने एकदम से कोई ठंडी चीज़ खा ली और आपका गला पकड़ा गया, आपको बहुत ज़्यादा स्नीजिंग आ गई, आपके गले में चुभन शुरू हो गई, तो अगर आप फेरम फॉस एकदम से ले लेते हैं, फेरम फॉस 12x की फ्रेंड्स आपको 4-4 गोलियां दिन में 4 या 5 बार आप ले सकते हैं, तो आप देखेंगे कि आपका कोल्ड जो है वो बहुत ही जल्दी जो है आपको इससे निजात मिल जाती है, बहुत जल्दी ये वहीं पे रुक जाएगा। स्पेशली अगर आपके गले में बहुत ज़्यादा खारिश हो रही हो, आपको बहुत ज़्यादा छींकें आ गई हो, आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन में इन्फ्लेमेशन हो गई हो, गले में आपसे बोलने में प्रॉब्लम आ रही हो, होर्सनेस हो गई हो, गले में जैसे एक हस्की वॉइस हो गई है आपको ड्यू टू एनी रीज़न, तो आप देखेंगे कि आपको फेरम फॉस से बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है। दूसरी बायो कॉम्बिनेशन मेडिसिन है नैट्रम्यूर, जो कि बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। नैट्रम्यूर को आपको 6x पोटेंसी में लेना है। ये स्पेशली क्रॉनिक केसेस के लिए, अगर आपको बहुत ज़्यादा लंबे समय से ज़ुकाम की प्रॉब्लम चल रही हो, एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम चल रही हो, जिसमें कि आपको नाक में से हमेशा एक वाटरी नेजल डिस्चार्ज रहता हो, और आपका जो नाक है वो रात के टाइम बंद हो जाता हो, अदरवाइज सुबह के टाइम उसमें बहुत ज़्यादा वाटरी डिस्चार्ज होता हो, और आपको नाक में हमेशा खारिश होती रहती हो, कंटिन्यू आपको स्नीजिंग बहुत ज़्यादा होती हो, गले में खारिश होती हो, आपको ज़ुकाम की वजह से इतना ज़्यादा ज़ुकाम होता हो कि आपको लॉस ऑफ स्मेल हो गया हो, आपको किसी चीज़ की स्मेल ना आती हो, तो क्रॉनिक टेंडेंसीज को ख़त्म करने के लिए अगर आप नैट्रम्यूर 6x 4-4 गोली दिन में 3 बार कंटिन्यू लेते हैं, तो आप देखेंगे कि आपके एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी कंट्रोल हो जाती है और धीरे धीरे ठीक हो जाती है। थर्ड बायो कॉम्बिनेशन मेडिसिन है फ्रेंड्स, वो है काली सल्फ। 6x पोटेंसी में आपको लेनी है। काली सल्फ में क्या होता है फ्रेंड्स, जो डिस्चार्ज है नेजल वो थोड़ा थिक हो जाता है, उसका कलर जो है वो येलो ग्रीनिश हो जाता है, और पेशेंट को बहुत ज़्यादा स्नीजिंग होती है, लेकिन नाक उसका हमेशा बंद बंद रहता है, भरा भरा सा रहता है, जैसे ही वो ब्लो करता है तो उसको येलोइश ग्रीन म्यूकस निकलता है। तो उस केसेस में काली सल्फ जो है वो बहुत ही इफेक्टिव काम करती है। और अगर आप इसको फेरम फॉस के साथ
उसमें लेते हैं कुछ फेरमफॉस की 4 टैबलेट और काली सल्फ की 4 टैबलेट्स अगर आप दिन में 3 बार लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपका जो नेजल डिस्चार्ज है वो बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है और स्नीजिंग की प्रॉब्लम भी आपकी धीरे धीरे ठीक होने लगती है। होम्योपैथिक मेडिसिन की बात करें फ्रेंड्स तो हिप्पस सल्फ जो है वो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, स्पेशली सर्दियों में जिन लोगों को जुकाम की शिकायत रहती है, जिनको एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम, जैसे ही वो ठंडी हवा में जाते हैं उनकी नाक बहनी शुरू हो जाती है, नाक में बहुत ज़्यादा छींकें आनी शुरू हो जाती हैं, हेडेक होना शुरू हो जाता है, आंखों से पानी आना शुरू हो जाता है। हिप्पस सल्फ का जो पेशेंट होता है फ्रेंड्स उसको बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, वो हमेशा अपने आप को 3 से 4 लेयर्स में कवर करके रखता है। वो अब उसके घर के आप देखेंगे दरवाजे और खिड़कियां बिल्कुल बंद होती हैं, और हिप्पस सल्फ पेशेंट के घर अगर आप जाएंगे तो आप देखेंगे कि वो हमेशा या तो आग के पास बैठा होता है या उसके घर में हीटर और ब्लोअर्स जो हैं वो हमेशा चालू रहते हैं, ऑन रहते हैं। तो ऐसे पेशेंट को यदि हम हिप्पस सल्फ 30 देते हैं तो उनको सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम उनकी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। जो मेडिसिन है फ्रेंड्स वो है डल्का मारा। डल्का मारा स्पेशली सूट करती है जब समर सीजन जो है वो ख़त्म हो रहा होता है और सर्दियों की शुरुआत होती है, जिसमें कि दिन का टेम्परेचर जो है गर्म होता है, यानी कि दिन गर्म होता है, लेकिन जो रातें हैं वो ठंडी होनी शुरू हो जाती हैं। तो ऐसे में अगर किसी पेशेंट्स को, अगर किन्हीं लोगों को इस मौसम में बहुत ज़्यादा स्नीजिंग की प्रॉब्लम होती है, नाक में बहुत ज़्यादा खारिश हो रही होती है, आंखों में खारिश होनी शुरू हो जाती है, हेडेक होना शुरू हो जाता है, तो ऐसे केसेस में डल्का मारा जो है वो बहुत ही वंडरफुल काम करती है। स्पेशली डैम्प, जहाँ पे भी डैम्पनेस ज़्यादा हो, वेट सीजन जब शुरू हो जाता हो, या पेशेंट नीचे ठंडे फर्श में बैठ गया हो, उसकी वजह से उसको एकदम से लूज मोशन के साथ नाक भी बहनी शुरू हो गई हो, बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हों, तो ऐसे केसेस में डल्का मारा जो है वो बहुत ही अच्छा काम करती है। हमारा पेशेंट थोड़े से भी ठंडी हवा में जाता है तो उसका नाक जो है वो एकदम से बंद हो जाता है, सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होनी शुरू हो जाती है, और वो हमेशा अपनी नाक को गर्म रखना चाहता है। वो हमेशा नाक, आप देखेंगे कि कई लोग ऐसे होते हैं जो नाक को हमेशा कवर करके रखते हैं हैंकी से, तो उन लोगों के लिए डल्का मारा जो बहुत ही इफेक्टिवली काम करती है, और उनके एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम डल्का मारा 30 लेने से आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। मेडिसिन जो फ्रेंड्स एलर्जिक राइनाइटिस के लिए बहुत ही इफेक्टिवली काम करती है वो है एलियम सीपा। एलियम सीपा भी आपको 30 पोटेंसी में यूज़ करनी है। एलियम सीपा का जो पेशेंट होता है फ्रेंड्स, उसको नाक से बहुत ज़्यादा पानी बहता है, आंखों से बहुत ज़्यादा पानी बहता है, लेकिन जो नाक में पानी बहता है, जो स्नीजिंग बहुत ज़्यादा होती है, जो नाक का डिस्चार्ज होता है फ्रेंड्स वो बहुत ही ज़्यादा करोसिव होता है, मतलब वो बर्न करता है पेशेंट को। बहुत ज़्यादा लिप्स के ऊपर का जो पोर्शन है या नाक का पोर्शन है उसमें बहुत ज़्यादा जख्म हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा रेड हो जाता है, क्योंकि उसका नेजल डिस्चार्ज होता है वो बहुत ही करोसिव होता है, बहुत ही बर्निंग होता है। और जो पेशेंट है वो जैसे ही वार्म में जाता है, ठंडी हवा से वो वार्म की तरफ आता है, वार्म रूम में आता है, तो उसकी स्नीजिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। स्पेशली लेफ्ट साइडेड जो नॉस्ट्रिल है उसका पेशेंट का वो बहुत ज़्यादा हर्ट करता है, उसको लेफ्ट साइड से जो नेजल डिस्चार्ज होता है वो बहुत ही ज़्यादा करोजिव होता है। तो ऐसे केसेस में यदि हम एलियम सीपा लेते हैं तो बहुत ही जल्दी उसको जुकाम में फ़ायदा मिलता है। सीपा में फ्रेंड जैसे ही फीमेल कोई भी पेशेंट अगर वार्मथ में जाता है, जैसे गैस के पास काम कर रहा हो या जहाँ पे भी गर्मी हो वहाँ पे काम करता है, तभी उसको स्नीजिंग जो है वो शुरू हो जाती है। और अगर जो लोग ध्यान नहीं देते हैं नाक की प्रॉब्लम का, वो धीरे धीरे उसमें पॉलिप भी बन जाते हैं, तो एलियम सीपा पॉलिप के लिए भी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। मेडिसिन जो फ्रेंड्स है वो है सैबरडीला। सैबरडीला को भी आपको 30 पोटेंसी में लेना है फ्रेंड्स। सैबरडीला बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है जब एकदम से पेशेंट ठंडी हवा में जाता है, स्पेशली सर्दियों में जिनको बहुत ज़्यादा जुकाम होता है, जिसकी वजह से उनके नाक में से पानी बहना शुरू हो जाता है, आंखों में पानी बहना शुरू हो जाता है, सिर में दर्द होना शुरू हो जाता है, कोई परफ्यूम लगाई किसी ने तो उनको एकदम से एलर्जी हो गई, एकदम से छींकें आनी शुरू हो गई, या पेशेंट जो तड़का लगाते टाइम या किचन में काम करते टाइम जो उसकी फ्यूम्स निकल रही होती हैं तड़के की या मसाले की जो खुशबू होती है, उसकी वजह से अगर आपको बहुत ज़्यादा स्नीजिंग की प्रॉब्लम हो जाती हो और नाक में पानी की तरह नेजल डिस्चार्ज हो, तो सैबरडीला जो है वो बहुत ही वंडरफुल काम करती है। सैबरडीला पेशेंट की ज़्यादातर जो तकलीफ़ें हैं फ्रेंड्स वो कोल्ड खाने से, ठंडा खाना खाने से, ठंडी हवा में जाने से बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, लेकिन जैसे ही वो गर्म खाना खाता है या अपने नाक को गर्म चीज़ से कवर करता है, किसी गर्म कपड़े से कवर करता है, तो उसको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। जो फिफ्थ मेडिसिन है फ्रेंड्स वो है सल्फर। सल्फर जो है वो आपको 200 पोटेंसी में 15 दिन में सिर्फ एक बार लेनी है। सल्फर उन लोगों के लिए है जिनको एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम रहती है, जो कि उनको बार बार उनको किसी खास
टाइम पे ही प्रॉब्लम आती है, मतलब रिलैप्सिंग कंडीशंस होती हैं, तो क्रॉनिक टेंडेंसीज को ख़त्म करने के लिए और आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए सल्फर जो है 200 वो बहुत ही इफेक्टिवली काम करती है और बार बार होने वाली सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम से आपको छुटकारा दिलाती है। तो सल्फर जो है आपको 200 पोटेंसी में 15 दिन में सिर्फ एक बार सिंगल डोज ही लेनी है, तो आप देखेंगे कि आपकी जो क्रॉनिक टेंडेंसीज हैं एलर्जिक राइनाइटिस के लिए वो धीरे धीरे ठीक होने लगती है। एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम है, अगर हम इसको ध्यान नहीं देते हैं तो धीरे धीरे ये आपको क्रॉनिक कंडीशंस में डेवलप हो जाती है। धीरे धीरे अगर आप इसको सप्रेस करते हैं दूसरी मेडिसिन लेकर, अगर आप इसको सप्रेस करते हैं नाक की प्रॉब्लम्स को, तो आप देखेंगे कि आपको धीरे धीरे एलर्जीज जो है वो आपकी पॉलिप में चेंज हो जाती है, डीएनएस में चेंज हो जाती है, साइनस में चेंज हो जाती है और आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। आपको कंटिन्यू हेडेक रहना शुरू हो जाता है, बॉडी हमेशा थकी थकी सी रहती है, आपका कंसंट्रेशन में किसी भी काम को माइंड लगाने का आपका दिल नहीं करता है, बच्चों की परफॉर्मेंस सफ़र करती है, उनको पढ़ाई में मन नहीं लगता है, उनका दिमाग जो है वो बिल्कुल सुन्न होना शुरू हो जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि आप एलर्जिक राइनाइटिस जैसे ही आपको सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम शुरू हो तो आप इसको होम्योपैथिक मेडिसिन लेकर ही ठीक करें। और अगर आपको इनमें से किसी भी मेडिसिन से फ़र्क नहीं पड़ता है तो आप अपने कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन जो हैं वो अपने नियरेस्ट होम्योपैथी डॉक्टर के पास जाकर कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन ज़रूर लें, उससे आप देखेंगे कि आपकी ये सारी प्रॉब्लम्स जो हैं वो धीरे धीरे ठीक होने लगती हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी जानकारी होम्योपैथिक से कैसे आप डील कर सकते हैं, अपने एलर्जिक राइनाइटिस को कैसे ठीक कर सकते हैं। होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी तो आप प्लीज़ लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। टिल देन, स्टे हेल्दी एंड हैप्पी। थैंक यू सो मच।